नया नया करे लता। तू लोग बैठ कर आराम कर रहा है काम के समय में। सर ना हेलमेट है ना सामान है, कैसे काम होगा? उससे हमको कोई मतलब नहीं है, सामान हो या ना हो काम रुकना नहीं चाहिए। ठीक है सर। एक सेकंड। ई का रे? सर वेल्डिंग मशीन जर गया है, तो ये वाला मशीन में लाया था।